तो दोस्तों हम लोग का पास आ गया हीरो होंडा का स्प्लेंडर, ठीक है ना। ये भी बहुत ही पुराना बाइक है। एक्चुअली मेरा पास पुराना ही बाइक आता है और हम लोग का एरिया में ऐसा न्यू गाड़ी जल्दी आता नहीं है बाइक, बहुत कम, यही सब ज़्यादा चलता है, इसलिए ज़्यादा चलता है हम लोग का एरिया में। मतलब बड़ा तो कोई कंपनी है ही नहीं, इसलिए लोकल में हम लोग, जैसा मेरा पास है बहुत ही पुराना गाड़ी 2002 का स्प्लेंडर, मेरा पास भी स्प्लेंडर। तो हम कलर भी किए थे विश्वकर्मा पूजा का 2-4 दिन पहले, विश्वकर्मा पूजा का 2-4 दिन पहले। तो इसमें प्रॉब्लम हुआ था दोस्तों, किक स्लिप कर जाता था। तो हम लोग क्लास प्लेट कमजोरी है, क्लास प्लेट हम लोग न्यू डालते हैं और जैसे क्लास छोड़ते गियर डालते हैं, जैसा रफ्तार में चलता है 30-40, एक आवाज आता है, घा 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 आवाज लगता है, सुनने में बहुत ही खराब लगता है। तो जिनका बाइक है उन्होंने बोला जैसा आवाज, ठीक है सही हो जाएगा, खुलते हैं। तो दोस्तों खुलने के बाद देखते हैं हाउसिंग में पूरा घाट बन गया। तो यहाँ पे हम लोग फाइल से हम लोग घस के घाट मिटा दिए, ठीक है ना। अगर घाट बने रहेगा तो क्या होगा दोस्तों, जैसे क्लास में जैसे भाई फांसो, हम थोड़ा दिखाते प्रैक्टिकली, फंस गया ना तो क्या होगा, घाट में रह जाएगा तो किक स्लिप मारेगा। 1 महीना 2 महीना 3 महीने में क्या होगा, क्लास प्लेट जल जाएगा, किक भी स्लिप मारेगा और पिकअप भी नहीं होगा, जल्दी से टाइम लगेगा, आवाज करेगा, भागेगा कम। तो हम लोग नया क्लास प्लेट डाल दे, क्लास सेंटर क्लास हाफ बिल्कुल चलने का लगे। हाउसिंग में प्रॉब्लम था वो रिपेयर कर दे। अब दोस्तों ये जीपीटीपी नाम हम लोग न्यू लगा दे, ओरिजिनल, ठीक है ना। एक्चुअली हम अंदर का सामान ओरिजिनल डालते हैं, बाहर का जो लोकल डालते हैं, मिंडा सुपरजीत बरंडक माल डालते हैं। लोकल माल पे क्या होता है, आज लगा तो हफ्ता 10 दिन में कंप्लेन आ जाता है भाई। तो एक तो बात है ही, एक कहा बात, ये सस्ता बार बार महंगा, एक बार हमेशा ओरिजिनल लगाना चाहिए। अगर ओरिजिनल नहीं मिला तो दोस्तों जैसा मिंडा कंपनी हो गया, स्विस कंपनी हो गया, बेरिंग लगाए तो ARB NBC, वो सब कंपनी, मतलब ब्रांडेड पार्ट्स लगाना चाहिए। तो हम सब ब्रांडेड ही लगाए, ये ओरिजिनल हो गया और क्लास प्लेट ब्रांड हो गया। ये ओरिजिनल नहीं है, हीरो कंपनी का नहीं है, मगर हीरो कंपनी का जैसा ही चलेगा। और दोस्तों जैसे पहले हीरो होंडा का पार्ट्स आता था, एक टाइमिंग चल रहा था 5 साल 6 साल, मतलब 4 साल से नीचे नहीं चलता था, पाइप ऊपर 5-6 साल आराम से। अभी का टाइमिंग चेंज, कोई गाड़ी में हीरो का माल लगाते जिन्होंने 6 महीना 3 महीना में खराब भी हो जाता है, आवाज आ जाता है स्प्लेंडर में। खैर सुपर ग्लैमर उसका टाइमिंग चेंज जल्दी खराब नहीं होता है, चलता है, फिर भी 2 साल में लूज हो जाता है। हम देखा पहले वाला में लूज नहीं होता था, काफी पार्ट्स हर चीज़ कमजोरी कर दिया। तो हम लोग घर से और फिट करते हैं। और भांगा जो आवाज़ था दोस्तों 90% सॉल्व हो गया, 90%। अगर जीपीटी लगाने का बाद भी अगर साउंड नहीं हुआ दोस्त, तो इसका मतलब आपको ये हाउसिंग पूरा चेंज करना पड़ेगा। तो मेरा अपना गाड़ी के लिए हम पैक करके रख दिए हाउसिंग पूरा की, वो मेरा पास आए जिस दिन हम लगाएंगे। खैर मेरा इसमें उतना प्रॉब्लम नहीं है।